Okay, students, so up to today's lecture, we are going to read about how seed formation takes place from a fertilized ovule. See, कल हमने पढ़ा था that seed pod कैसे बनते हैं and embryo formation कैसे होती है inside the seed. Now, let us see in detail that basically what happens. Seed is the fertilized ovule formed inside the fruits. As you can see, almost every fruit and vegetable have seeds, thus it is a fertilized plant. Okay, it is the final product of the sexual reproduction. हमने कोई प्लांट लगाना है तो हम उसके सीड्स लेके आते हैं. Without the seeds, we cannot plant the plant, na? So seeds are the last and the final product of the sexual reproduction. As ki jo baby plant hai na, baby seedling hai, wo to arise hota hai. Kisse arise hota hai? Seed se hi arise hota hai. Isliye. Now, seed consists of the seed pods, cotyledona, and embryonal axis. Seed coat is the outer part of the seed. Cotyledona are the two parts. It may be single. देखो आपने अपने राजमा का देखा है seed and चावल का seed देखा है. चावल का seed को हम उसको खोल नहीं सकते हैं. We cannot open the seed of rice. Rice grain है ना, जो वही rice seed होते हैं. एंड राजमा के जो ग्रेन होते हैं वही दे आर द सीड्स बेसिकली. या चिकपीज, यू हैव सीन चिकपीज. चिकपीज को हम दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं. सेम इन द केस ऑफ पीज, मटर को भी हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं. जो भी सीड को हम दो पार्ट्स में डिवाइड कर सकते हैं, दे आर द दो टू कॉटिलेडन्स ऑफ द सीड. And that seed is known as the dicot seed. On the other hand, जैसे कि wheat है, rice है, जिस seeds को अब दो cotyledons नहीं तोड़ सकते हो, जिसकी that seed is the monocot seed. Thus, जो angiosperms हैं, flowering plants हैं, वो two types की seed produce करते हैं, dicot and monocot seeds. The cotyledons are simple, generally thick and swollen due to storage of food, as in legumes. Legumes क्या होते हैं? Basically the proteinaceous seeds, राजमा, चावल, दाल, है ना? Sorry, राजमा चावल नहीं, राजमा, चिकपीस, जो चने होते हैं, black and white both. And जो दाल है, they all are legumes. उनकी जो cotyledons होती है ना, वो क्या होती है? Swollen होती है ना? तो वो सॉलिड इसीलिए होती है क्योंकि उनमें क्या होता है, फूड रिजर्व होता है. और वो फूड रिजर्व होता क्यों है? वो फूड रिजर्व होता है फॉर द डेवलपिंग एम्ब्रियो बेसिकली. नाउ मैच्योर सीड होती है जो, वो दो टाइप की हो सकती है. नॉन एल्ब्यूमिनस सीड, जिसमें कोई भी रेजिड्यूअल एंडोस्पर्म नहीं बचा, ठीक है. एंड एंडोस्पर्म किसने खा लिया? एम्ब्रियो ने खा लिया डिवेल्प होने के टाइम पे. दे हैव नो रेजिड्यूअल एंडोस्पर्म एज इट इज कंप्लीटली कंज्यूम्ड ड्यूरिंग एम्ब्रियो डिवेल्पमेंट. फॉर एग्जाम्पल पी, ग्राउंडनट, बीन्स. एल्ब्यूमिनस सीड्स, एल्ब्यूमिनस सीड्स में सम एंडोस्पर्म रिटेन हो जाता है, ठीक है. After the seed development, endosperm जो है वो फिर भी seed में रहता है. For example, in the case of wheat, maize, barley, castor, coconut and sunflower. Thus, there are two kinds of mature seeds, the non-albuminous seeds and the albuminous seeds. Non-albuminous seeds have no residual endosperm. And the albuminous seeds have residual endosperm in themselves because जिसमें embryo ने थोड़ा सा endosperm छोड़ा है. Now,
occasionally, in some seeds, remnants of mucilus are also present. It is called perisperm. Non-albuminous and albuminous seed to both. Yeah, jo endosperm wali, jisme endosperm reh gaya, that is the non-albuminous seed, and albuminous seed matlab jisme endosperm pada hai. Jisme endosperm pada hai. कई सीड्स ऐसी होती हैं जिसमें एंडोस्पर्म के साथ साथ पेरिस्पर्म भी होता है ना? तो उसको क्या बोलते हैं हम? पेरिस्पर्म मींस पेरिस्पर्म इज बेसिकली द पार्ट ऑफ द न्यूसेलस दैट इज रिमेनिंग. नाउ इंटेग्यूमेंट्स ऑफ ओव्यूल्स हार्डन एज टफ प्रोटेक्टिव सीड कोट्स. जो इंटेग्यूमेंट्स हमने देखे थे ओव्यूल्स के अंदर, ओव्यूल्स के अंदर जो इंटेग्यूमेंट्स होते हैं वो टफ हो जाते हैं, वो और भी हार्ड हो जाते हैं, सो दैट दे आर एबल टू प्रोटेक्ट द सीड्स फ्रॉम द एक्सटर्नल एनवायरनमेंट. एंड इन द सीड कोट यू कैन विजिबली सी द माइक्रोपाइल, जहां पे इंटेग्यूमेंट्स क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं इंटेग्यूमेंट्स, एंड वॉटर एंड ऑक्सीजन के एंटर होने के लिए वहां पे जगह होती है. सी एज द सीड्स मैच्योर इट बिकम्स ड्राई बाय रिड्यूसिंग वेट वाटर कंटेंट. जैसे जैसे सीड मैच्योर होती है वो ड्राई होती जाती है क्योंकि उसमें जो वाटर कंटेंट है वो लूज होना शुरू हो जाता है. 10-15% ऑफ मॉइस्चर बाय मास. सीड जो एक प्रॉपर मैच्योर सीड होती है उसमें सिर्फ 15% ही पानी होता है, बाकी सारा क्या होता है, ड्राई मैटर होता है. द मेटाबॉलिक एक्टिविटी ऑफ द एम्ब्रियो स्लोज डाउन. जैसे पानी खत्म हो जाता है तो जो एम्ब्रियो है उसकी मेटाबॉलिक एक्टिविटी क्या हो जाती है, स्लो डाउन होती है. इट में एंटर्स स्टेट ऑफ इनएक्टिविटी कॉल्ड द डॉर्मेंसी. थस डॉर्मेंसी इज द स्टेज जहां पे एम्ब्रियो की मेटाबॉलिक एक्टिविटी स्लो डाउन होती है. नाउ अंडर फेवरेबल कंडीशंस क्या होता है, मॉइस्चर जब प्रेजेंट होता है, प्रॉपर ऑक्सीजन प्रेजेंट होता है, एंड प्रॉपर सुटेबल टेम्परेचर प्रेजेंट होता है, the mature seeds are able to germinate. Okay? Dormancy stage क्या होती है? जहां पे seed inactive होता है. Inactive कैसे होता है? Due to absence of proper metabolic activity of the embryo. Now, अब देखो, since pollination and fertilization are independent of water, seed formation is more dependable. Advantages of seeds. Better and adaptive strategies for dispersal to new habitats is needed. It helps to the species to colonize in another areas. They have food reserve, so young seedlings are nourished until they are capable of photosynthesis. हमने यहाँ पे क्या देखा? Seeds के advantages क्या हैं? First of all, we know that seed have the food reserve. So seedlings के पास, young seedlings के पास पहले से nutrition होता है. हमें उसका ख्याल रखना पड़ता है, but इतना ज़्यादा ख्याल नहीं रखना पड़ता जितना needed होता है. But some time के बाद we have to care more. We have to care more for the plant. अगर किसी प्लांट को हमने नई जगह पे लगाना है तो हमें adaptive strategies अपनानी पड़ेगी. ऐसी strategies जिससे जो प्लांट है न्यू जगह पे properly colonize कर सके. Colonize मतलब अपने friends बना सके. अपने friends बना सके से मतलब कि वो cluster में grow कर सके. जैसे या जितना ज्यादा कोई प्लांट क्लस्टर में ग्रो करेगा तो उसको उतना ही ज्यादा क्या होगा, सपोर्ट मिलेगा इन्वायरमेंटल, बेसिकली द प्रॉपर इन्वायरमेंटल दैट
environment that is needed for the plant to grow. Now, the hard seed core protects the young embryo. अब embryo अगर मेरे पास कोई भी seed है, suppose करो राजमा का seed, और मैं कहूँ इसमें से मैं embryo को मार देती हूँ, तो ऐसा नहीं होगा, क्योंकि जो seed coat है, basically that is protecting the young embryo. वो seed coat जो होता है, proper embryo को protect करने के लायक होता है. Being products of sexual reproduction, they generate new genetic combination and variation. Seeds जो होती हैं basically, चाहे natural है, चाहे artificial है, चाहे हमने artificial hybridization से बनाई है, seeds are always genetic recombinated. तो उनमें जो होते हैं अपने पेरेंट्स से डिफरेंट कैरेक्टर्स होते हैं, आइदर दे मे बी मोर एडवांटेजेस टू देयर पेरेंट्स या फिर लेस एडवांटेजेस हो सकते हैं, लेकिन फिर भी जेनेटिक डिफरेंस तो उनमें होता ही है. डिहाइड्रेशन एंड डॉर्मेंसी ऑफ मैच्योर सीड्स आर क्रूशियल फॉर स्टोरेज ऑफ सीड्स. अगर सीड्स में मॉइस्चर चला जाएगा, सपोज करो जस्ट इमेजिन वन थिंग, इन द रेनी सीजन हमारे चावल गीले हो गए, ठीक है, खुद ब खुद गीले हो जाते हैं चावल, तो उसमें कीड़े लग जाते हैं, है ना. लाइक देयर आर अ लॉट ऑफ इंसेक्ट्स व्हिच वी कॉल एज पेस्ट. पेस्ट जो है हमारे फूड मटेरियल पे, सीड्स पे बेसिकली. फ्रूट्स में तो क्योंकि मॉइस्चर कंटेंट होता ही है, एंड फूड फ्रूट्स को वेजिटेबल्स को स्टोर करने का प्रोसीजर भी डिफरेंट होता है, बट सीड्स को स्टोर करने के लिए हमें बड़े बड़े स्टोरेज ग्रेन्स चाहिए होते हैं. स्टोरेज जो कैंस होते हैं उनकी सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है, उनके मॉइस्चर कंटेंट को कंट्रोल करने का पूरा ध्यान रखा जाता है. बट अगर सीड्स में ही मॉइस्चर होगा तो ऑब्वियसली कीड़ा पेस्ट अटैक तो करेगा ही करेगा. ओके, सो नेचुरल प्रोसेस जिसकी वजह से सीड्स में पानी नहीं रहता, उसकी वजह से जो स्टोरेज ऑफ सीड्स है वो इजीली कर सकते हैं. इट कैन बी यूज्ड एज फूड थ्रू आउट द ईयर एंड आल्सो टू रेज क्रॉप इन द नेक्स्ट सेशन. ठीक है, जैसे राजमा है, चावल है, अगर उसको हम प्रॉपरली स्टोर करके रखते हैं मॉइस्चर फ्री इन्वायरमेंट में, तो फिर उससे हम नेक्स्ट ईयर तक भी प्रॉपरली फॉर कुकिंग एज वेल एज फॉर हार्वेस्टिंग हम उसको यूज कर सकते हैं. Now, जैसे हमने पॉलन वायबिलिटी का एक वर्ड पढ़ा था, पॉलन वायबिलिटी वॉज बेसिकली द टर्म रिलेटेड टू द पॉलन जर्मिनेशन, है ना. वैसे ही वायबिलिटी ऑफ सीड्स एक टॉपिक है दैट इज रिलेटेड टू द सीड जर्मिनेशन. देखो, इन अ फ्यू स्पीशीज द सीड्स लॉस वायबिलिटी विद इन अ फ्यू मंथ्स. सीड्स ऑफ मेनी स्पीशीज live for several years. कई seeds होते हैं कुछ महीनों में ही अपनी germinate करने की capability क्या कर देते हैं, खो देते हैं. But कुछ seeds इतने ज्यादा captive होते हैं कि वो काफी साल तक वैसे के वैसे रह सकते हैं. अगर किसी seed को हम 12 साल के बाद भी निकालते हैं तो भी वो germinate करने के लायक होता है. It has the capability to germinate the great good plant, है ना. Okay, some seeds can remain alive for 100